हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल हेल्थ के टच में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खांसी की सबसे अच्छी दवा किल कॉफ सिरप के बारे में, इसके यूज, डोज, साइड इफेक्ट और इसके फायदों के बारे में पूरी जानकारी आज आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसके प्राइस की। तो इस 100 ml पैकिंग की कीमत 87 रुपये है। इसको G4 हेल्थ केयर कंपनी द्वारा बनाया गया है। दोस्तों ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं इसके कंटेंट्स की। तो इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, फेनिलेफ्रिन, हाइड्रोब्रोमाइन, क्लोराफेनारामिन मलेट है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके यूज की। तो ये सूखी खांसी व बलगम वाली खांसी दोनों को ठीक करने के लिए सबसे अच्छी दवा है। दोस्तों खांसी की वजह से जो सांस फूलता है उसको भी ये ठीक करती है। दोस्तों ये छाती पर जमे बलगम को साफ कर बलगम की समस्या को भी ठीक करती है। दोस्तों ये खांसी की बहुत अच्छी दवा है। खांसी के साथ साथ नाक बहना, नजला, जुकाम, गले की खराश को भी ये ठीक करती है। दोस्तों ये एक जेनरिक प्रोडक्ट है लेकिन खांसी की बहुत अच्छी दवा है। दोस्तों सच में जैसा इसका नाम है किल कॉफ, वैसे ही ये खांसी को जड़ से खत्म करती है। दोस्तों नजला, जुकाम, खांसी, गले में खराश, छाती पर जमे बलगम को ये साफ करती है। दोस्तों ये खांसी को ठीक करने के लिए सबसे बेस्ट सिरप है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके यूज की। तो अडल्ट इसको 10 ml सुबह, 10 ml शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। और जो बच्चे हैं 5 साल से 12 साल तक के, वो इसको 5 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। और 1 साल से 5 साल तक के बच्चे इसको 2.5 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। दोस्तों किसी भी दवाई का यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। खुद की मर्जी से किसी भी दवाई का यूज ना करें। दोस्तों अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। तो नींद आना, एलर्जी, रैसेस या इनके अलावा भी कोई कंडीशन दिखे तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को ऑन करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।